याद रखो अहबाब ज़ी वक़ार, गुनाह का ताल्लुक दिल से बाद में होता है। सबसे पहले आंख गुनाह करती है, इसीलिए अल्लाह के नबी ने आंख की हिफाजत का हुक्म दिया, हया की बात की। पहले आंख देखती है, जब देखती है उसका असर दिलो दिमाग पर जाता है, फिर अपने अमल से करता है। अगर चाहते हो तुम्हारे दिल पाक हो जाएं, तो अपनी आंखों को पाक कर लो, अपनी नजर को पाक करो, देखना पाक करो। ये नजर कहीं गलत चीज को ना देखे, जब देखे हक को देखे, जब देखे वो चीजें देखे जिनको देखने का अल्लाह और उसके रसूल ने हुक्म दिया है।